स्वागत है आप सभी को टेकीराज यूट्यूब चैनल पर। कृपया सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन को दबाइए और हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन पाइए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम देखेंगे कि कैसे आप व्हाट्सएप नोटिफिकेशन प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो। ऐसा कई बार होता है कि दोस्तों हम अपने व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन जो है वो हम रिसीव नहीं करते, और ये भी होता है कि नोटिफिकेशन जो है साउंड का प्रॉब्लम आता है, साउंड वर्क नहीं करता है। तो ये सारी जितने भी प्रॉब्लम है नोटिफिकेशन का व्हाट्सएप पे, इसे हम फिक्स करेंगे अपना रेडमी मोबाइल में। और चाहो तो दोस्तों हर एंड्रॉयड फ़ोन का प्रोसेस सेम ही होता है, आपको सिर्फ प्रोसेस समझना है, आप किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में कर सकेंगे। तो दोस्तों उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपना सेटिंग्स पे चले जाइए और आप ढूंढिए ऐप सेटिंग्स पे जाइएगा। उसके बाद में इंस्टॉल्ड ऐप पे आप चले जाइएगा, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पे सर्च करना है व्हाट्सएप। उसके बाद में व्हाट्सएप को क्लिक करना है और आपको एकदम नीचे आना है और यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा नोटिफिकेशन, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और उसके बाद में दोस्तों आपका ये बटन जो है यहाँ पे जो शो नोटिफिकेशन है ये आपका ऑफ रहेगा, आपको इसे ऑन करना है, ठीक है। आपको इसे ऑन करना है और उसके बाद में दोस्तों आपको क्या करना है, आपको जाना है व्हाट्सएप पे और व्हाट्सएप का सेटिंग्स पे जाना है और उसके बाद में नोटिफिकेशन पे जाना है। ऊपर में आपको जो नोटिफिकेशन टोन दिखाई दे रहा है यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यदि आपका नॉन रहेगा तो ये नोटिफिकेशन टोन नहीं बजेगा, ठीक है। तो दोस्तों आपको क्या करना है, वाइब्रेट होने पर भी आपका साउंड नहीं बजेगा, तो इसलिए आपको नॉन पे नहीं करना है, नोटिफिकेशन नेचर साउंड करना है। और उसके बाद में नीचे आप जो है आपका रिंगटोन जो भी है वो आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। उसके बाद में जो है आपका नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम काम करने लगेगा और ऊपर में आपका होम स्क्रीन में भी नोटिफिकेशन शो करने लगेगा। यदि आपका फिर भी नहीं काम कर रहा है तो दोस्तों आपको व्हाट्सएप अनइंस्टॉल करना है और फिर से इंस्टॉल कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आप आसानी के साथ अपना व्हाट्सएप नोटिफिकेशन का प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब करके उस घंटा को ज़रूर दबाइएगा।